السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين سيدنا ونبينا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا وحبيب قلوبنا مولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الأطهرين الغر الميامين الهادين المهديين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا سيما بقية الله الأعظم روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء اللهم عجل لوليك الفرج وهب لنا رأفته ورحمته ودعاه وخيره واجعلنا من خير أعوانه وأنصاره والمستشهدين بين يديه ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من أول يوم عداوتهم وظلمهم إلى يوم الدين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله أيها الناس إنه قد أقبل إليكم شهر الله بالبركة والرحمة والمغفرة شهر هو عند الله أفضل الشهور وأيامه أفضل الأيام ولياليه أفضل الليالي وساعاته أفضل الساعات هو شهر دعيتم فيه إلى ضيافة الله وجعلتم فيه من أهل كرامة الله أنفاسكم فيه تسبيح ونومكم فيه عبادة وعملكم فيه مقبول ودعاؤكم فيه مستجاب فاسألوا الله ربكم بنيات صادقة وقلوب طاهرة أن يوفقكم لصيامه وتلاوة كتابه فإن الشقي من حرم غفران الله في هذا الشهر العظيم أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله فإن خير الزاد التقوى بندگان خدا میں اپنے آپ کو اور آپ سب کو تقوی الہی کی تلقین کرتا ہوں اس لیے کہ بہترین زادرہ اور بہترین توشے آخرت تقویٰ ہے ماہ شعبان المعظم کے آخری ایام ہے اور ماہ مبارک رمضان کی آمد آمد ہے خداوند متعال ہمیں توفیق عنایت فرمائے کہ ہم پاک و پاکیزگی باطن کے ساتھ طہارت باطنی کے ساتھ توبہ اور انابہ کے ذریعے اس ماہ مبارک رمضان کا استقبال کرنے کی خدا ہمیں توفیق عنایت فرمائے حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کا یہ خطبہ جو خطبہ شعبانیہ کے نام سے معروف ہے ماہ شعبان کے آخری جمعے میں آپ نے یہ خطبہ ارشاد فرمایا یا ماہ شعبان کے آخری ایام میں آپ نے یہ خطبہ ارشاد فرمایا کئی طرق سے اس خطبے کو روایت کیا ہے امام اطہار علیہ السلام نے مولا امیر المومنین صلوات اللہ وسلم علیہ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد
آپ سے بھی یہ خطبہ مروی ہے اور مولا امام رضا صلوات اللہ وسلم علیہ سے بھی اللہم صلی علی محمد و علی آپ سے بھی یہ خطبہ مروی ہے جس میں آپ نے ماہ مبارک رمضان کے فضائل بیان فرمائے، اہمیت، فضیلت اور اس مہینے میں اہم ترین اعمال کیا ہیں، انسان کو اس مہینے میں کن چیزوں کا خیال رکھنا چاہیے، یہ تمام باتیں اس خطبے میں آپ نے ارشاد فرمائی ہیں. ایک مرتبہ درود بھیجیے محمد والے محمد. آپ نے فرمایا ایوہ الناس انہ قد اقبل الیکم شہر اللہ بالبرکت والرحمت والمغفرہ، لوگوں تمہاری طرف اللہ کا مہینہ آ رہا ہے اپنے ساتھ برکت، رحمت اور مغفرت لیے ہوئے. یہ مہینہ اللہ کا مہینہ ہے. میں ہر سال آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں کہ آپ مہینوں کے جو ترتیب ہیں، اور مہینے بھی بارہ ہی ہیں، مہینوں کے ترتیب کو آپ دیکھیے تو خود آپ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ اللہ تک پہنچنے کے لیے، رضا الہی کو حاصل کرنے کے لیے کیا طریقہ ہے، کس طرح سے گزر کر اللہ کی بارگاہ میں پہنچنا ہوتا ہے. یہ مہینوں کی ترتیب خود بتاتی ہے. ماہ رجب ماہ ولایت ہے، ماہ امامت ہے، ماہ شعبان ماہ رسالت ہے، اور ماہ مبارک رمضان خدا کا مہینہ ہے. تو جو شخص خدا تک پہنچنا چاہتا ہو وہ بغیر امامت کے، بغیر رسالت کے اللہ تک نہیں پہنچ سکتا. اللہ کی بارگاہ میں پہنچنے کے لیے ضروری ہے کہ سب سے پہلے بارگاہ امامت و ولایت تک پہنچے، تاکہ یہی بارگاہ امامت و ولایت اسے رسالت تک پہنچا دے. اور بارگاہ رسالت میں جب انسان پہنچتا ہے تو بارگاہ رسالت اسے بارگاہ خداوندی تک پہنچا دیتی ہے. ڈائریکٹ کوئی اللہ تک نہیں پہنچ سکتا، کہیں اور پہنچ جائے گا لیکن اللہ تک نہیں پہنچ سکتا. اسی کے لیے علامہ اقبال نے کہا تھا کہ بے مصطفیٰ برسن دین ہماؤس، بے مصطفیٰ برسن خیش را کی دین ہماؤس، اگر بے اون رسیدی تمام بول حبیث. مصطفیٰ تک اپنے آپ کو پہنچا دو، مصطفیٰ کی بارگاہ تک پہنچا دو، اس لیے کہ پورے کا پورا دین آپ کے وجود مبارک میں ہے. اگر مصطفیٰ تک نہ پہنچے تو جو کچھ دین کے نام سے تمہارے پاس ہے یہ ابو جہل اور ابو لہب کا دین ہے، یہ مصطفیٰ کا دین نہیں ہے. مصطفیٰ کا دین وہی ہے جو امامت و ولایت کا ہے. امامت و ولایت کے ذریعے سے، رسالت کے ذریعے سے جو دین پہنچا ہے وہی دین مصطفیٰ ہے. یہ مہینہ شہر اللہ، یہ مہینہ منصوب ہے اللہ کی طرف. انہ قد اقبل الیکم شہر اللہ، اور یہ ماہ خدا اپنے ساتھ کیا کیا چیزیں لے کے آ رہا ہے. بالبرکتی والرحمتی والمغفرہ، یہ مہینہ اپنے ساتھ برکت و رحمت اور مغفرت لے کے آ رہا ہے. شہر ہوا عند اللہ افضل الشہور، یہ مہینہ وہ مہینہ ہے کہ اللہ کے نزدیک تمام مہینوں میں افضل ترین مہینہ، اس کے ایام افضل ترین ایام، اس کی راتیں سب سے افضل ترین راتیں ہیں. وساعاتہ افضل الساعات، اور اس کی گھڑیاں، اس کا ایک ایک پل تمام ساعات سے افضل ترین ساعات ہیں. ماہ مبارک رمضان کا ہر لمحہ، ہر ساعت اپنے اندر بے پناہ
बरकतें रहमतें समेटे हुए हैं। हमारी मुश्किल ये है कि जो सबसे कीमती चीज़ है दुनिया की, जिसको तोला जाता है, वो सबसे कमतरीन वज़न है। दुनिया में जो सबसे कीमती तरीन शे है वो है सोना, और सोने को तोलने के लिए जो पैमाना है वो सबसे कम मकदार का है, रितल है, माशा है, तोला है, ग्राम है, इस तरह से तोला जाता है। लेकिन वो जो ज़्यादा कीमत नहीं रखता, उसकी कोई ज़्यादा अर्जिश और कीमत नहीं है, उसे टनों के हिसाब से तोला जाता है। लोहा है जिसकी ज़्यादा कदर कीमत नहीं है, लोहे को टनों के हिसाब से तोला जाता है। लेकिन सोने से भी ज़्यादा कीमती जो चीज़ है वह इंसान की उम्र है, लेकिन हम लोग उसको तोलते हैं किस चीज़ में, महीनों में, सालों में, दिनों में तोलते हैं, जबकि हर सेकंड के हिसाब से इंसान की कीमत, इंसान की उम्र की कीमत है। हर लम्हा, हर सानिया इंसान की उम्र के मुकाबले में कोई चीज़ कीमत नहीं रखती। सबसे ज़्यादा, सोने से भी ज़्यादा कीमती चीज़ इंसान उम्र है, लेकिन हम महीनों, सालों और दिनों में अपने उम्र का पैमाना हमने मुअय्यन किया हुआ है। साआत में, लम्हात में तय होना चाहिए। माह मुबारक रमज़ान वो महीना है कि जिसका हर लम्हा अपने अंदर बेपनाह बरकतें, रहमतें समाये हुए हैं, बेपनाह फजीलतें हैं। जो साहिब अक़ल है वो इस महीने में कोताही नहीं करता, हर लम्हा, हर लहजे से फ़ायदा उठाता है। हुआ शहरुन दुईतुम फीहि इला ज़ियाफ़तिल्लाह, ये वो महीना है कि जिसमें तुम्हें अल्लाह की ज़ियाफ़त में बुलाया गया है। दस्तरखान इलाही बिछा हुआ है जिसमें तरह तरह की मानवी नेमतें मौजूद हैं इस दस्तरखान के ऊपर, और खुदावंद मुताल मेज़बान है, और हम इस महीने में अल्लाह के दस्तरखान पर अल्लाह के मेहमान हैं। वजअलतुम फीहि मिन अहली करामतिल्लाह, और इस दस्तरखान इलाही पर खुदा ने हमें बुलाकर हमें ये करामत बख्शी है कि उसने हमें अपना मेहमान करार दिया है। अनफासुकुम फीहि तस्बीह व नौमुकुम फीहि इबादा, ये वो महीना है कि जिसमें तुम्हारी सांसें तस्बीह का दर्जे रखती हैं, और तुम्हारा सोना इबादत है। वअमलुकुम फीहि मकबूल व दुआउकुम फीहि मुस्तजाब, जो भी अमल अंजाम दोगे इस महीने में तुम्हारा अमल बारगाह इलाही में कबूल है, और तुम्हारी दुआएं मुस्तजाब हैं। फसलुल्लाह रब्बकुम बिनियातिन सादिका, बस अपने रब से सच्ची और खालिस नियतों के साथ और पाकीज़ा दिलों के साथ अपने रब से दुआ करो। कहीं युवाफ़िक़कुम लिसियामिही व तिलावती किताबिही, अपने रब से दुआ करो कि खुदावंद मुताल इस माह मुबारक रमज़ान के रोज़े रखने और तिलावत कुरान की खुदा हमें तुम्हें तौफीक इनायत फरमाए। माह मुबारक रमज़ान बहार कुरान है, एक एक आयत की तिलावत का आम दिनों की नस्बत कई गुना खुदा अजर व सवाब इनायत फरमाता है। तिलावत कुरान मानवियत, रूहानियत, बरकत और दीगर खैरात का सबब है, लिहाजा इस महीने में तिलावत कुरान से गाफिल न हो। फ़ैन शकी मन हरुमा गुफरान अल्लाह फ़ी हाद शहर अज़ीम, बदबخت है वो इंसान कि जो इस अज़ीम महीने में भी गुफरान इलाही, मगफ़रत इलाही से महरूम रहे।
मग़फ़िरत इलाही को दर्क न कर सके, पा न सके, वो सबसे शकी तरीन और सबसे बदबख्तरीन इंसान है। फिर उसके बाद आपने तस्बीह दी है कि माह मुबारक के रमज़ान के रोज़ों के ज़रिए से किन चीज़ों की हमें याद दहानी करनी चाहिए, किन चीज़ों को हमें याद रखना चाहिए। वद्कुरु बिजुअइकुम वअतशिकुम फीहि जुअ यौमिल क़ियामति वअतशा, माह मुबारक रमज़ान के रोज़ों में भूख और प्यास के ज़रिए से तुम क़यामत के भूख और प्यास को याद रखो। जब इंसान एक शदीद तरीन मंजिल को अपने पेश नज़र रखता है तो फिर और ये भूख और प्यास उसके मुकाबले में कोई अहमियत नहीं रखती। वतसद्दकू अला फ़ुक़राइकुम व मसाकीनिकुम, अपने मसाकीन और फ़ुक़रा को सदक़ा दो और उनकी मदद करो। व वक़िरु कुबारकुम व रहमु सिगारकुम, बूढ़ों का बुज़ुर्गों का एहतराम करो, उनकी तज़ीम करो और अपने छोटों पर शफ़क़त और मोहब्बत और रहम के साथ पेश आओ। वसिलु अरहामकुम, और सिले रहमी करो, अपने रिश्तेदारों से ताल्लुकात बरकरार रखो। वहफिजु अलसिनतकुम वगुद्दु अम्मा ला यहिल्लु नज़रु इलैहि अबसारकुम व अम्मा ला यहिल्लु इस्तिमाउ इलैहि अस्माअकुम, अपनी आँखों की हिफाजत करो, अपनी ज़बान की हिफाजत करो, अपने कानों की हिफाजत करो। जिस तरफ देखना जायज़ नहीं है उस तरफ नहीं देखो, जिसको सुनना जायज़ नहीं उसे न सुनो, जिस बाब में ज़बान खोलना जायज़ नहीं वहाँ ज़बान मत खोलो। ज़बान रोज़ा सिर्फ भूख प्यास का नाम नहीं है बल्कि आँख का भी रोज़ा है, ज़बान का भी रोज़ा है और तमाम चीज़ों का, कान का रोज़ा, आँख का रोज़ा, ज़बान का रोज़ा, हाथ और पाँव का रोज़ा, तमाम आज़ा व जवारह का रोज़ा है। सिर्फ भूख प्यास का नाम रोज़ा नहीं है। सबसे उम्दा तरीन जो अमल है, जब ये बहुत तवील खुतबा है, इंशाल्लाह दीगर जुमा माह मुबारक रमज़ान में आपकी खिदमत में अर्ज़ करूँगा। जब आप ये खुतबा इरशाद फरमा रहे थे मौला अमीर अल मोमिनीन सल्लल्लाहु वसल्लम अलैह, और आपने इरशाद फरमाया या रसूल अल्लाह, इस महीने में, इस बाफजीलत महीने में सबसे अफजल तरीन अमल कौन सा है? तो आपने इरशाद फरमाया इस महीने में सबसे अफजल तरीन अमल अल वरा अन महारमिल्ला, मुहर्रमात इलाही से अपने आप को बचाना, परहेजगारी अख्तियार करना, तमाम हराम की हुई चीज़ों से अपने आप को बचाना, ये इस महीने में सबसे अफजल तरीन अमल है। खुदावंद मुताल हमें तौफीक इनायत फरमाए। अभी कुछ अय्याम बाकी हैं माह शाबान के, कि माह शाबान बहुत अजीम महीना, रजब और शाबान ये वो महीने थे जिसमें माह मुबारक रमज़ान के लिए आमादगी, सफाए बातिन, तज़किया, तरबियत बातिनी के महीने थे, कि जिस तरह से आप एक पौधा ज़मीन में लगाते हैं ताकि वो पौधा एक दिन तनावर दरख्त बने, फल भी दे, साया भी दे, तो उसके लिए आप सबसे पहले ज़मीन देखते हैं कि ज़मीन जरखेज़ है नहीं है। ज़मीन जरखेज़ है तो आप बीज बोते हैं या कलम लगाते हैं, उसके बाद उससे गाफिल नहीं होते, उसकी ग़ज़ा का इंतज़ाम करते हैं, रोशनी, हवा, पानी, खाद, जो जो चीज़ें ज़रूरत होती हैं वो सब आप देते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी आप उससे गाफिल नहीं होते। ग़िज़ा के अलावा भी कुछ चीज़ें ज़रूरी होती हैं कि जो झाड़ झंकाड़ उगती हैं, जो उसकी नशोनुमा में रुकावट बनती हैं,
उस झाड़ जनकात को दूर करते हैं ताकि यह पौधा एक तनावर दरख्त बन जाए और समर भी दे, साया भी दे। तो बिल्कुल ऐसा ही है, इंसान के कल्ब में अगर आप चाहते हैं कि अनवार इलाही की तजल्ली हो तो उसके लिए लाजिम है कि सबसे पहले अपने दिल की ज़मीन को इस काबिल बनाए कि अनवार इलाही का तजल्ली गाह बन सके। अनवार इलाहिया इस कल्ब में जागुजिन हो सके। आप अपने दिल की ज़मीन को ज़रखेज़ बनाइए, उसके बाद फिर मुसलसल ग़िज़ा की ज़रूरत है, दुआएं हैं। जैसे मुनाजात शाबानिया, जिन अफराद ने इन दुआओं से इस्तेफादा किया वाकई वो काबिल मदह सताइश हैं। तिलावत कुरान, तौबा, इनाबा, इनके ज़रिए से परवरिश। लेकिन उसके अलावा जो चीज़ है जो इस कल्ब में तजल्लीगाह अनवार इलाहिया में रुकावट बनती हैं वो हैं बग़्ज़ो, इनादो, हसदो, किब्र, तकब्बुर। ये तमाम वो ख़तरनाक बीमारियां हैं, ये तमाम वो ख़तरनाक रुकावटें हैं जो इंसान को मानवी और कमाल के रास्ते पर कदम रखने से रोकती हैं, माने बनती हैं। लिहाजा ज़रूरी है कि सबसे पहले अपने वजूद से इन तमाम चीज़ों को दूर करें। हसद है, बुग्ज है, कीना है, गीबत है, तमाम चीज़ों से परहेज़ करें ताकि कमालात का रास्ता तय कर सके। और खुदावंद मुताल की तौफीक भी शामिल हाल हो और इंशाअल्लाह ये मानवी मराहिल वो तय कर सके और कमालात के आला तरीन दर्जे पे जैसा खुदा चाहता है वैसा ही अब्द खुदा बनने की खुदा हमें तौफीक इनायत फरमाए। माह शाबान गुजर गया लेकिन चंद दिन अभी भी बाकी है। जिस तरह से मौला इमाम रज़ा सल्लल्लाहु वसल्लम अलैहि आपके पास जो फ़र्द आया था आपने उससे फरमाया कि माह मुबारक के शाबान के बहुत से अय्याम गुजर चुके हैं और कम अय्याम बाकी हैं, अगर तूने कोई कोताही की है तो अभी भी वक्त है, इन चंद अय्याम में इजाला कर सकते हो जो कोताहियां हो चुकी हैं। तौबा और इनाबा के ज़रिए से, अश्के निदामत के ज़रिए से, तहारत ज़ाहिरी और तहारत बातिनी। तहारत ज़ाहिरी के लिए इंसान गुस्ल वज़ू करता है और तहारत बातिनी के लिए अश्के निदामत है कि जब इंसान सिद्क़ दिल से अल्लाह की बारगाह में निदामत का एक आंसू बहाता है तो खुदावंद मुताल उसके तमाम गुनाहों को बख्श देता है और उसे अपने दोस्तों की सफ में, अपने औलिया की सफ में शामिल कर देता है। खुदावंद मुताल हमें ये तौफीक इनायत फरमाए कि माह शाबान के जो अय्याम हमसे फौत हो चुके हैं और जो अय्याम बाकी हैं इन अय्याम में माह मुबारक रमज़ान के इस्तकबाल के लिए अपने आप को आमादा करने की खुदा हमें तौफीक इनायत फरमाए और तहारत ज़ाहिरी और तहारत मानवी के साथ, तौबा और इनाबा के साथ इस माह मुबारक रमज़ान का इस्तकबाल करने की खुदावंद मुताल हमें तौफीक इनायत फरमाए। बारिलाह हमारी तमाम तात इबादत को अपनी बारगाह में कबूल फरमा, हमारे माहमीन की मगफरत फरमा, तमाम मोमिन ममिनत दुनिया में जहाँ कहीं भी आबाद हैं सबकी जान माल इज़्ज़त व आबरू की हिफाजत फरमा, सबको सेहत व सलामती और तुल आमिर इनायत फरमा, सबकी परेशानियों को दूर फरमा, सबकी मुश्किलात को आसान फरमा, जो बेगुनाह असीर हैं उन्हें जल्द अज जल्द रिहाई इनायत फरमा। बारिलाह तमाम मुसलमानों ने आलम को इत्तेहाद व इत्तेफाक की ताकत व कुव्वत इनायत फरमा, परचम इस्लाम को सरबुलंद व सरफराज फरमा, दुश्मनान इस्लाम जो हिदायत के काबिल नहीं उन्हें नेस्त नाबूद फरमा, दुश्मनान इस्लाम, दुश्मनान मकतब तशैयो
इस्लाम के ख़िलाफ़ मकतब तशयु के ख़िलाफ़ जो साजिशें कर रहे हैं, परवरदिगार उनके उन तमाम मकर फरेब और उनके उन तमाम साजिशों को उन्हीं की तरफ वापस पलटा दे। बारिलाहा ज़ालिमों को ज़ालिमों के ज़रिए नाबूद फरमा। बारिलाहा मुंजी आलम बशरियत आका इमाम ज़माने के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हमें उनके आवान व अंसार में से करार दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم لك الحمد بديع السماوات والأرض ذا الجلال والإكرام رب الأرباب وإله كل مألوف وخالق كل مخلوق ووارث كل شيء ليس كمثله شيء وهو بكل شيء محيط أنت الله لا إله إلا أنت الأحد المتوحد الفرد المتفرد وأنت الله لا إله إلا أنت الكريم المتكرم العظيم والصلاة والسلام على محمد النبي رحمة سيد المرسلين وعلي ابن أبي طالب سيد الوصيين وفاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين وحسن المصطفى حجة الله على الخلق أجمعين والحسين شهيد المظلوم وارث أمير المؤمنين وعلي ابن الحسين زين العابدين ومحمد ابن علي الباقر وجعفر ابن محمد الصادق الصديق والمقتدي بآبائه الصالحين وموسى بن جعفر الكاظم من أولاد النبيين وعلي بن موسى الرضا من عترة براءة المتقين ومحمد بن علي الجواد ولي المؤمنين وعلي بن محمد السراج المنير إمام الخاشعين والحسن بن علي سيد الأوصياء المنتجبين والخلف القائم المهدي المنتظر الحجة بعد آبائه على خلقك المودي نبيك ووارث علم الماضين من الوسيين الذي ببقائه بقيت الدنيا وبيمنه رزق الورى وبوجوده ثبتت الأرض والسماء وبه يملأ الله الأرض قسطا وعدلا كما مليت ظلما وجورا وعجل لنا اللهم ظهورا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا برحمتك يا أرحم الراحمين. مؤمن الكرام, हफ्ते के अहम वाक़ियात के हवाले से चंद दराइज आपकी खिदमत में अर्ज़ है, एक मरतबा दुरूद भेजे मुहम्मद वालों। सबसे पहला जो मसला है वो सिया मिसिंग पर्सन्स का है, जिसके हवाले से कई दिनों से धरने जारी हैं। मरकज़ी धरना नुमाइश चौरंगी पर और दीगर शहरों में ये धरने जारी हैं। 7 दिन से ज़्यादा हो गए मज़ार क़ायद पर धरना दिया हुआ है। यहाँ लाजिम है कि तमाम अफराद के इल्म में है,
कि गुमशुदा अफराद का जो मुतालिबा है, उनके खानवादों का, मिसिंग पर्सन्स के खानवादों का जो मुतालिबा है, ये मुतालिबा आइनी और कानूनी मुतालिबा है। इन मुतालिबात को फौरी तौर पर मंजूर और गुमशुदा अफराद को बाजियाब कराया जाए। अगर किसी भी पाकिस्तानी गुमशुदा शहरी ने कानून की खिलाफ वर्जी की है तो उसे अदालत के ज़रिए सज़ा दी जाए। हम ये नहीं कहते कि आप उनके रिहा करें। हमारा मुतालिबा शुरू से यही रहा है कि अगर वह मुजरिम है तो अदालत में ले आएँ, उनको सज़ा दें। लेकिन ये खुद आप खिलाफ कानून काम कर रहे हैं कि गैर कानूनी तौर पर लापता कर देना, ये कहाँ का इंसाफ है? ये न सिर्फ इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी है बल्कि पाकिस्तानी आइन और कानून की भी धज्जियाँ उड़ाने के मुतरादिफ है। लिहाजा हम हुकूमत से पुरजोर मुतालिबा करते हैं, ये जो गुमशुदा अफराद के खानवादों का मुतालिबा है, इन मुतालिबात को फौरन तस्लीम किया जाए और जितने भी गुमशुदा अफराद हैं, जबरी लापता अफराद हैं, इन्हें अगर ये मुजरिम हैं तो अदालत में पेश करें, इनके ऊपर केस चलाएं। लेकिन अगर मुजरिम नहीं है, बेगुनाह है, तो इन्हें जल्द अज जल्द रिहा किया जाए। हमने कभी नहीं कहा कि इन अफराद को आप रिहा करें। हमारा शुरू से मुतालिबा है कि इन्हें अगर मुजरिम हैं, अगर ये गुनाहगार हैं, तो इन्हें लाकर अदालतों में पेश किया जाए। क्यों नहीं पेश किया जा रहा? और अगर गुनाहगार नहीं हैं, मुजरिम नहीं हैं, तो फिर किस बिना पर आपने इनको हबस बेजा में रखा हुआ है, कैद में रखा हुआ है? यह खुद खिलाफ कानून है जिसका आप मुर्तकिब हो रहे हैं। मसला ये है कि हुक्मरान जब हुकूमत में आते हैं तो उनके तेवर बदल जाते हैं। उससे पहले की सारी बातें, जो कुछ कौम से वादे किए थे, वो तमाम वादे भूल जाते हैं। जब कुर्सी हुकूमत पर बैठ जाते हैं तो वो सारी चीज़ें फरामोश कर देते हैं। खुद इन्हें अपने साबिका बातों को याद कर लेना चाहिए कि जब आप हुक्मरान नहीं थे, कुर्सी हुकूमत पर नहीं थे, तो आप क्या बात कर रहे थे? और जब आप कुर्सी हुकूमत पर बैठ गए तो अपनी सारी बातें भुला दी। ये कौन सा कानून है? याद रखिए, अज़ुल्म यबका अल मुल्क यबका मा अल कुफ्र वला यबका मा अज़ुल्म। मुल्क ममालिक कुफ्र के साथ तो बाकी रह सकते हैं, लेकिन जुल्म के साथ बाकी नहीं रह सकते। मौला अमीर अल मोमिनीन सल्लल्लाहु वसल्लम अलैहि इसी चीज़ की तरफ आपने रहनुमाई फरमाई है, ला तज़लिमन इज़ा मा कुंत मुख्तदिरा फज़ुल्म मर्तअहु युक़्ज़ी इला नदमी। ला तज़लिमन इज़ा मा कुंत मुख्तदिरा, जब तुम साहिब इख्तदार बन जाओ, जब तुम साहिब तख्त बन जाओ, तो कभी जुल्म न करना। ला तज़लिमन इज़ा मा कुंत मुख्तदिरा फज़ुल्म मर्तअहु युक़्ज़ी इला नदमी, इसलिए कि जुल्म का नतीजा सिवाय नदामत और पेशेमानी के कुछ भी नहीं होता। तनाम आइनुक वल मज़लूम मुंतबिहुन यदउ अलैक व आइनुल्लाह लम तनमी। तुम तो मज़लूम पर जुल्म करके सो जाते हो सुकून से, वल मज़लूम मुंतबिहुन यदउ अलैक, तुम तो मज़लूम पर जुल्म करके सुकून से सो जाते हो, लेकिन मज़लूम जागता रहता है और बारगाह इलाही में बददुआ करता है। यदउ अलैक व आइनुल्लाह लम तनमी, और खुदा की आंख तो कभी उसको ओंघ भी नहीं आती। जब ये बेगुनाहों के, मासूमों के, इन मज़लूमों के बददुआएं पहुंचेंगी अर्शे इलाही तक, तो इंशाल्लाह न तख्त रहेगा न ताज, फिर उस वक्त सिवाय पशीमानी
और पछतावा कि तुम्हें कुछ हासिल नहीं होगा। यह अय्याम अय्याम शहादत हैं, शहीद मुजाहिद सैयद बाकर सदर और उनकी हमशीरा सैयदा अमीना बिनतुल हुदा, ये दो जलीलुल कदर हस्तियां जिनके तारुफ के लिए यजीद वक्त का वो जुमला ही काफ़ी है। यजीद वक्त सद्दाम मलाउन ने कहा था कि यजीद ने बहुत गलती की कि इमाम हुसैन को शहीद किया और हजरत जैनब को बाकी रखा, लेकिन मैं ये गलती नहीं दोहराऊंगा। ये शहीद बाकर सदर और आमिना बिनतुल हुदा को शहीद करते वक्त उसने ये जुमले कहे थे। इसी बात से आप अंदाज़ा लगाइए कि उसकी अपनी हैसियत क्या थी और इन दोनों जलील कदर शख्सियत की आज़मत के लिए उसका यही जुमला काफ़ी है। उस्ताद मोहतरम शेख नौरोज़ अली नजफ़ी आलल्लाहु मकामहु खुदावंद मुताल अपने जवार रहमत में उन्हें जगह इनायत फरमाए। बहुत जलील कदर आलिम दीन जिन्होंने सैकड़ों तलबा की तरबियत की, आज उनके शागिर्द उस्तादों के उस्ताद हैं और पूरे पाकिस्तान में जहां कहीं भी आप देखेंगे कि बुज़ुर्ग खुतबा उलमा मुदर्रिसीन जितने भी हैं वो तमाम इस अजीम उस्ताद शफीक और मेहरबान उस्ताद शेख नौरोज़ अली नजफ़ी के शागिर्द हैं। आयतुल्लाह आराफी जो हौज़ा इल्मिया कम के मुदीर हैं, उन्होंने भी इस सिलसिले में उनके शागिर्दों और उनके खानवादों की खिदमत में ताज़ियत पेश की है। ये बहुत बड़ा ज़ाया था, खुदावंद मुताल इस मरहूम को अपने जवर रहमत में जगह इनायत फरमाए और इनके दर्जात जो बुलंद है खुदा मज़ीद बुलंद फरमाए। एक मुख्तसर बयानिया लेकिन बहुत दिलचस्प बयानिया है कि जो यूएई के एक पुलिस चीफ ने अपने ट्विटर में एक पैगाम दिया है कि ईरान मुखालिफ बयानों के लिए अमारात का जो तरीक़ा है वो बहुत मशहूर है। ईरान मुखालिफ बयानों के लिए मशहूर अमारात के एक सिक्योरिटी अहदेदार ने ईरान की ताकत और अपने एटमी प्रोग्राम को आगे बढ़ाने में अमेरिका पर उसकी बर्तरी का एतराफ़ करते हुए कहा है कि ईरान ने अमेरिका को सियासत का सबक सिखा दिया है। दुबई के नायब पुलिस ने अपने ट्वीट में कहा है कि खुदा की कसम ईरान को कम न समझिए, उसने अमेरिका को सियासत का सबक सिखाया है। अमेरिका ईरान के खिलाफ आयत पाबंदियों को ख़त्म करने की फिक्र में है, यह एक खबर है, लेकिन इसकी तशरीह यह है कि पाबंदियों का खात्मा अमेरिका का सर नीचा होने की दलील है। पाबंदियों का न तो कोई मतलब है, न फ़ायदा है और न सर है, बल्कि पाबंदियों की वजह से ही ईरान अपने स्ट्रेटेजिक हलीफ यानी चीन से करीब होने और अमेरिका को अलविदा कहने की कोशिश में है। अपने ट्वीट में कहा कि ये बात साबित हो चुकी है और इसमें कोई शक नहीं है कि ईरान का अज़्म अमेरिका के पास मौजूद हर चीज़ से ज़्यादा मुस्तहकम है। अल्हम्दुलिल्लाह खुदा ईरान इस्लामी को और तरक्की इनायत फरमाए और इस इनकलाब को इनकलाब आका इमाम ज़माना अज़्ज़लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ के साथ मुत्तसिल फरमाए। तमाम शियान हैदर करार शर्क़ो ग़र्ब आलम में जहाँ कहीं भी आबाद हैं, उन सब की जान माल इज़्ज़त व आबरू की हिफाजत के लिए मख़सूसन इराक़ बहरीन लुबनान शाम कश्मीर अफ़ग़ानिस्तान जहाँ कहीं भी शियान हैदर करार तकलीफ़ में है, मुश्किल में है, उन सब की जान माल इज़्ज़त व आबरू की हिफाजत के लिए तमाम बेगुनाह असीरों की जल्द अज जल्द रिहाई के लिए, मख़सूसन मिसिंग पर्सन की जल्द अज जल्द रिहाई के लिए
और जो धरने दिए जा रहे हैं इनकी रिहाई के हवाले से, इन धरनों की कामयाबी के लिए और बिलखसूस बराए ताजील फ़र्ज आका इमाम ज़माना तीन मरतबा बुलंद आवाज़ से दुरूद पढ़िए। एक आखिरी और ज़रूरी गुजारिश यह है कि हालात सबसे सख्तर होते जा रहे हैं और इस सूरत हाल में मजहबी इज्तिमाआत खुसूसियत के साथ इनके ऊपर बहुत गहरी नज़र है अफराद की, चाहे वो हुकूमती हो या मुखालिफीन हो। लिहाजा हमें दूसरों को कोई मौका नहीं देना चाहिए। ये जो मुख्तसर सी चीज़ है, एक मास्क है, मास्क मैंने गुज़श्ते जुमे भी अर्ज़ किया कि ये जेब में रखने के लिए नहीं है, मस्जिद की तरफ से जो आपको दिया जाता है ये इसलिए है कि ताकि आप चेहरे पर रखें और दूसरों को कोई मौका न दें। खुदा न खास्ता किसी एक फर्द की कोताही की वजह से मुमकिन है कि ये तमाम इज्तिमाआत ख़तरे में पड़ जाएं। लिहाजा हम में से हर फर्द की जिम्मेदारी है कि सोपिस का ख्याल रखा जाए, जितनी एहतियाती तदाबीर हैं उन तमाम एहतियाती तदाबीर को मलहूज़ ख़ातिर रखा जाए। और हमारे जो वॉलंटियर्स आपको मुसलसल तज़क्कुर देते हैं या दहानी कराते हैं या आपकी खिदमत के लिए, इनसे नाराज़ होने की ज़रूरत नहीं है, बल्कि आपको इनका शुक्रिया अदा करना चाहिए कि आप जो भूल चुके थे वो ये आपको याद दिला रहे हैं। खुदावंद मुताल हम सब की तौफीकात खैर में इजाफा फरमाए और तमाम एहतियाती तदाबीर के साथ इन तमाम इज्तिमाआत को मुनाकिद करने की खुदा हमें तौफीक इनायत फरमाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इन्ना अतैनाकल कौसर फसल्ली लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।